Excuse me. God bless you. Come on, akhi. We are Muslims. When you sneeze, जब आप छींक मारते हो, आपको अच्छे Al-hamdulillah कहना है. और जो आपका ब्रदर है, ये मुस्लिम कंपेनियन, या मुस्लिम ब्रदर नेक्स्ट टू यू, जो भी कोई बैठा है, उसे कहना है या रहमुकल्लाह. क्या कहना है? या रहमुकल्लाह. अल्लाह आप पे रहम करे. This is sunnah. Thank you so much, brother. Thank you, brother. Thank you? No. We are Muslims. We don't have to say thank you. We have to say Jazakallah khair. May Allah reward you. Allah आपको इसका जज़ाए खैर अता करे. अल्लाह आपको इसका अजर अता करे. जी हाँ, तो सुना आपने. इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें. ऐसा ना हो कि हम लास्ट जनरेशन हो जो नबी की सुन्नत को सीखें और आगे भी शेयर करें. जितना हो सके शेयर करें, ताकि पता चले जो नई जनरेशन है कि व्हाट शुड दे से, इनको क्या बोलना चाहिए एज अ मुस्लिम. फरमाया नबी अलैहिस्सलाम ने, उस शख्स का चेहरा नूरानी हो जो मेरी कोई हदीस सुने और उसे आगे भी शेयर करे. सो फॉलो द सुन्ना एंड स्प्रेड द सुन्ना. सलाम अलैकुम.